इस वीडियो में हम आपको बताएंगे ये पीच फेरी स्टीमर आपको कैसे इस्तेमाल करना है। आपको पैकेट में ये बॉक्स रिसीव होगा। इसके अंदर एक यूनिट है, एक एडिशनल अडॉप्टर है, एक यूजर मैनुअल है। आपको इसे ओपन करना है। अगर आपके पास इंटरनेशनल प्लग है तो आप इस प्लग को ऐसे ही यूज कर सकते हैं, नहीं तो ये एडिशनल अडॉप्टर इसके आगे आप एडजस्ट करके लगा सकते हैं और ये आपके इंडियन प्लग्स में इजीली इंस्टॉल हो जाएगा। आफ्टर दिस ये इसका वाटर टैंक है। आपको इसको ऐसे डिसमेंटल करना है, इसको ओपन करना है, इसके अंदर वाटर डालना है। प्लीज मेक श्योर आप फिल्टर्ड वाटर यूज करें या आरओ वाटर यूज करें। आपको इसको इतना फिल करना है, इसको वापस बंद करना है और इसको यहाँ पर वापस रख देना है। वेरी इजी। उसके बाद में आपको इसे प्लग इन करना है और फ्रंट में ये बटन है, इसको आप फ्रंट में ये बटन है, इसे आप स्विच ऑन करना है। यहाँ पर एक रेड लाइट आ जाएगी, वो रेड लाइट जलेगी। आपको फ्यू मिनट्स वेट करना है स्टीम को बिल्डअप होने के लिए। A few moments later. आफ्टर फ्यू मिनट्स आप देख सकते हैं स्टीम बिल्डअप स्टार्ट हो गया है। इस तरीके से आपको स्टीम लेनी है। इसमें ऑटो कट है, जैसे ही पानी खत्म हुआ टैंक में अपने आप स्टीम का लाइट चला जाएगा और ये ऑटो कट बंद हो जाएगा। इसमें 20 मिनट स्टीम टाइम है आपके पास, जो कि 40 डिग्री सेल्सियस पे काम करता है। इट इज वेरी गुड फॉर योर फेस, इट क्लीन्स योर पोर्स एंड इट हाइड्रेट्स योर स्किन वेरी वेल।